यहाँ पे जो तार था ना, वो तार टूट गया था राम झूला का। तो उसका कंस्ट्रक्शन में अभी काम चल रहा है। देखिए ये सामने ऋषिकेश में गोवा बीच था, वो तो पूरा ही डूब चुका है। वहाँ पे कुछ भी नहीं दिख रहा। देखिए पूरा ये इस साइड में यहाँ पे पूरा बीच था एक गोवा बीच, वो पूरा डूब चुका है। पत्थर वत्थर भी। गंगा जी का बहाव कितना तेज है, ये देखिए। ये जो आप देख रहे हो ना, कितना पानी का बहाव है। ये पुल है, पुल पुल से वहाँ पे जाते हैं मूर्ति के पास। तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और वीडियो में। दोस्तों मैं हूं बलदेव और आप देख रहे हैं बलदेव यादव ब्लॉग। तो दोस्तों मैं आया हूं भारत के सबसे खूबसूरत शहरों में से एक ऋषिकेश में। ऋषिकेश में भाई साहब जो गंगा जी का रूप है ना, रौद्र रूप अपनाया हुआ है भाई साहब, 2013 की याद दिलाता है। मेरे पीछे आप देख सकते हो, ये गंगा माँ है। इनका रौद्र रूप कितना देखने को मिल रहा है, कितना पानी है। देखिए ये घाट वाट सारे डूब चुके हैं। यहाँ पे करीब काफ़ी दूर तक पानी था, वहाँ तक था पानी यार, लेकिन अब तो बिल्कुल यहाँ आ चुका है। तो ये मान लो कि 2013 की याद ताज़ा कर रहे हैं। और ये जो मैं घाट पे चल रहा हूँ 14 तारीख को, देखिए यहाँ पे सब जगह पानी था, वहाँ ऊपर तक पानी पहुँच गया था। आप सोच सकते हो कितना पानी होगा यहाँ पे, लेकिन अभी भी यहाँ पे कम नहीं है। और वो सामने वहाँ पे भी आपको ले जाऊंगा। और इस साइड है राम झूला। ये देखिए राम झूला भाई साहब कितना, देखिए पानी का यहाँ पे जल स्तर बहुत है। ये मान लो बहुत ज़्यादा पानी है। ये सारे घाट डूब चुके थे 2-4 दिन पहले। अब तो हालांकि गंगा जी का वेग शांत हो चुका है, कम पानी है, लेकिन फिर भी इतना है कि बहुत ज़्यादा वो है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ से देखिए, ये जो खारा स्रोत है, नदी है खारा स्रोत, यहाँ से देखिए कितना जल आ रहा है। और ये जल तो पूरा मटमैला हो चुका है गंगा जी का, लेकिन आप फ्लो देखिए भाई साहब, कितना ज़बरदस्त फ्लो है और कितना रौद्र रूप है माँ गंगा का। ये देखिए, ये जो आप देख रहे हो ना बालू, ये यहाँ तक पानी आ गया था 14 तारीख को। और ये देखिए ये बालू यहीं पे रह गई है और पानी थोड़ा नीचे हो गया। काफ़ी संख्या में पानी आया था। आप देख सकते हो जो घाट वाट है ना, वो अभी भी पूरे डूबे हैं। सेफ हैं, सेफ नहीं है, यहाँ पे पूरे डूबे हुए हैं सारे घाट। देखिए मलबा छोड़ गए अपना। ये घाट है ना, ओमकारानंद घाट है। और ये गीता भवन के अपोजिट साइड में, ये देखिए सामने है। अब हम चलते हैं राम झूला की तरफ। राम झूला पे आपको दिखाएंगे। सुना है राम झूला बंद है, उसकी स्थिति के बारे में अभी आपको बताएंगे जाते टाइम। ये राम झूला बंद कर दिया गया है वाहनों के लिए स्पेशली। वो तो आदमी तो जा रहे हैं, लेडीज आदमी, लेकिन वाहनों के लिए बंद कर दिया है। ये देखिए यहाँ पे जो तार था ना, वो तार टूट गया था राम झूला का। तो उसका कंस्ट्रक्शन में अभी काम चल रहा है। देखिए
देखिए ये यहाँ से कहीं से ये देखो ये तार टूट गया था। अब ये वो कंस्ट्रक्शन काम हो रहा है यहाँ से, देखिए देखिए ये यहाँ पे भी कटान हो चुका है। तो इस वजह से ये राम झूला वाहनों के लिए बंद कर दिया है। श्रद्धालु जा रहे हैं लेकिन वाहनों के लिए बंद कर दिया है, पूरी तरह से बंद कर दिया है। यहाँ देखिए गंगा नदी का वेग देखिए, उफान देखिए कितना स्पीड है। दोस्तों एक दो दिन पहले ये पूरी तरह से राम झूला बंद था और अब दोबारा से चालू कर दिया है, क्योंकि अभी दिखाया था वहाँ पे तार वार कुछ उसके टूट गए थे, इस वजह से ये बंद कर दिया गया था। ये सामने ऋषिकेश में एक गोवा बीच था, वो तो पूरा ही डूब चुका है, वहाँ पे कुछ भी नहीं दिख रहा। देखिए पूरा ये इस साइड में यहाँ पे पूरा बीच था एक गोवा बीच, वो पूरा डूब चुका है, पत्थर वत्थर भी पूरे डूब गए हैं। तो दोस्तों मैं इस समय आ गया हूँ राम झूला से नीचे, ये स्वर्ग आश्रम है उसका ये घाट है, यहाँ पे आ गया हूँ। तो दोस्तों जो राम झूला के बारे में मैं कुछ बताना चाहता हूँ। ये देखिए वो सामने जो अभी मैंने आपको दिखाया था वो काम चल रहा है ना, वो एक इसका तार टूट गया था राम झूला का तार टूट गया था, तो इसलिए ये बंद कर दिया था। एक दो घंटे के लिए शायद कर दिया गया, लेकिन अब तो चालू है। वाहन इस पर परमानेंटली बंद है, कोई वाहन बाइक या कुछ नहीं जा रहा। अब बस आप जा सकते हो, जो वाहन ले जा सकते हो तो बस वहाँ पे एक वो जानकी झूला है उसके ऊपर से ले जा सकते हो, और बाकी लक्ष्मण झूला तो पहले से काफ़ी एक दो साल पहले से ही बंद है। और क्या है दोस्तों ये भी बंद हो जाएगा, क्योंकि लगता है ऐसा अभी गंगा मैया का रौद्र रूप है ना, तो साइड से कटान हो रही है, तो उसके देखते हुए वहाँ पे एक वो तार टूट गया था। तो उससे लग रहा है शायद ये राम झूला बंद ना हो, ये इतनी बस कृपा रहे ये बंद ना हो। बाकी आप देख ही सकते हो यहाँ पे गंगा माँ का कितना रौद्र रूप बना हुआ है। ये घाट से करीब 20-25 फीट नीचे तक पानी रहता था, अभी इतना जल ज़्यादा आ चुका है कि भैया घाट भी पूरे डूब चुके हैं। देखिए घाट डूब गए हैं ये पूरे। तो दोस्तों हम आ चुके हैं परमार्थ निकेतन में जो शिव मूर्ति है ना, उसको आपको दिखाएंगे। वहाँ पे भी गंगा का रौद्र रूप लगातार बना हुआ है। ये देखिए ये शिव मूर्ति है, इसके आसपास कितना जल आ चुका है वो आप देख सकते हो। लेकिन ये 14 तारीख को है ना, ये शिव मूर्ति के गर्दन के पास पानी आ चुका था। तो अब सोच सकते होंगे कि कितनी भयंकर बाढ़ आई थी यहाँ पे, 14 तारीख को आई थी। लेकिन अभी फ़िलहाल पानी काफ़ी कम हो चुका है, इतना पानी नहीं है, लेकिन फिर भी पानी बहुत ज़्यादा है यहाँ पे। देखिए ये सारे 14 तारीख को पूरा डूब चुका था, यहाँ पे कुछ नहीं था। अभी भी देखो कुछ बालू पड़ी है, वो सफाई हो रही है वहाँ पे। ये देखिए यहाँ से देखिए यहाँ से देखिए गंगा जी का बहाव कितना तेज है। ये देखिए ये जो आप देख रहे हो ना, कितना पानी का बहाव है। ये पुल है, पुल से वहाँ पे जाते हैं मूर्ति के पास, तो यहाँ पे इसमें टकरा रहा है, कितनी स्पीड टकरा रहा है देखिए। जल का बहाव देखिए आप कितना स्पीड है। और ये शिव जी की मूर्ति, ये देखिए 14 तारीख को यहाँ पे गर्दन तक पानी था। परमार्थ निकेतन दोस्तों, ये है परमार्थ निकेतन।